अभी चालू है अपने को हिचकी। हाँ पापा, इधर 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 बैठ, इधर बैठ, इधर बैठ, इधर बैठ। नहीं, दादी के पास मैं लेके चलूँगा तेरे को। देखो ये सब भी इधर, मैं ना तुम लोगों को क्यों बता रहा हूँ, मेरे को हिचकी आई है। तो क्योंकि इसका मेरे पास इंस्टेंट इलाज है और ये हर बार मैं करता हूँ, तो मैं सोचा तुम लोगों के साथ शेयर करता हूँ, शायद तुम लोग के काम आए। पब्लिक पानी पीती है और भी दूसरे तीसरे तरीके यूज़ करती है। ये तरीका ना अब्बा ने मुझे बताया, बोले ये तरीका ना इंस्टेंट रिलीफ देता है, इंस्टेंट रिलीफ। तो क्या तरीका पता है क्या? मुंडी ना ऐसा ऊपर करने का और सांस रोकने का, अंदर सांस खींच के ऊपर देखने का और काउंटिंग चालू करने का, जितनी लास्ट तक की, जब तक कि आपकी कैपेसिटी है। ठीक है, तो मैं अभी सामने तुम लोग ट्राई कर रहा हूँ। ये रुक जाइए यूसुफ, हाँ हिचकी बंद कर रहा हूँ, पहले देख। 1 2 3। अम्मी आई तो जा, अम्मी के पास जा ना, तू अम्मी के पास जा, मेरे पास क्यों आके बैठा, जा अंदर, अम्मी सो रही है। देखो कितना तक गिना मालूम मैंने, 32 के 33 तक गिना, मस्त एकदम। सांस लंबी खींचा, मुंडी ऊपर किया और ना एकदम फोकस अपनी काउंटिंग पे रखने का, सांस छोड़ने का नहीं, फोकस काउंटिंग पे रखने का। एक जो लिमिट होती है ना आपकी सांस की, वहाँ तक पहुँचने का। फिर वो जब लास्ट सांस छोड़ेंगे ना, और हो सकता है आपके अटैम्प्ट में 1-2 बार आपका मिस हो, मतलब आप काउंटिंग कर रहे हो बीच में हिचकी आ जाए, लेकिन ये अटैम्प्ट तुम 2 से 3-4 बार करेंगे ना तो आइडिया सक्सेस हो जाता है। और ये देखो मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर हो गया, मेरी हिचकी रुक गई है। तो ये आइडिया मैंने आप लोगों को दिया है, ज़रूर ट्राई करना। और मेरे लिए, मेरे तरफ से 110% नुस्खा है ये हिचकी रोकने का, इंस्टेंट, वो भी कुछ पानी वानी पिए बगैर।